जब जीवन बिखरने लगे, जब जीवन बिखरने लगे, जब रास्ते बंद दिखे, जब अपना भी साथ छोड़ दे, तब एक आवाज आती है अंदर से, आत्मा उठो जागो तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य ना मिल जाए। ये कोई साधारण आवाज नहीं, ये है श्रीमद् भगवत गीता की पुकार। हम सब जीवन में किसी न किसी युद्ध में खड़े कभी परिवार से, कभी समाज से, पर सबसे बड़ा युद्ध अपने भीतर से होता है। सबसे बड़ा युद्ध अपने भीतर से होता है। अर्जुन भी टूट गया था, घुटनों की बल बैठ गया था, उसके हाथ कांप रहे थे, दिल डर से भरा और तब श्री कृष्ण बोले, तुम्हारा अधिकार सिर्फ कर्म पर है, फल पर नहीं। आज हम फल के पीछे भागते हैं, नाम पैसा पर श्री कृष्ण कहते हैं करो पूरे मन से, निष्काम भाव से, फल अपने आप मिलेगा और वो भी दिव्य फल। तुम गिरते हो तो उठो क्योंकि गीता कहती है ना भय ना मोह ना आलस्य, केवल कर्म, केवल साहस, केवल आत्मबल, जो अपने आप पर विजय पा लेता है, वही सच्चा योद्धा है। और याद रखो असली युद्ध तो अपने मन से है, डर से है और भ्रम से है। तो तुम ही हो अर्जुन, तुम ही अर्जुन, तुम्हारी नौकरी, तुम्हारी सपना, तुम्हारा संघर्ष यही कुरुक्षेत्र है और तुम्हारे भीतर बैठा साहस, आत्मबल, वही श्री कृष्ण है। गीता कोई पुरानी किताब नहीं, आज भी जिंदा है। जब तुम उठते हो, हार मानने से इनकार करते हो, तो आज से खुद से वादा करो, भगवान
भागना नहीं, रुकना नहीं है, क्योंकि भगवान ने तुम्हें चुना है एक कर्मयोगी बनने के लिए। जब जब धर्म की हानि होती है, मैं आता हूँ, पर समय है, तुम उठो, क्योंकि अब तुम्हें आना है अपने ही जीवन में श्री कृष्ण बनकर। श्रीमद् भगवद गीता सिर्फ एक ग्रंथ नहीं, ये जीवन का दिशा सूचक है। हर श्लोक एक दीपक है जो अंधेरे में रास्ता दिखाता है। अब उठो, क्योंकि रुकना मना। अगर ये वीडियो आपके भीतर की ऊर्जा को जगाई, तो इसे शेयर कीजिए और हर उस इंसान पर पहुंचाइए जो जीवन से थके चुके हैं, क्योंकि शायद वो भी अर्जुन है और उसे भी श्री कृष्ण की जरूरत है।